दमीर भाई, जिक्र अल्लाह का हो तो लोहा भी मोम बन जाता है। ठीक कहा तुमने। दमीर भाई, जिक्र अल्लाह का हो तो लोहा भी मोम बन जाता है। ठीक कहा तुमने। बतौर खास तुम्हारे लिए तैयार की है। क्या बात है, कहर बनकर टूटेगी ये दुश्मनों पर। ये तुम जैसे बहादुर के हाथ में मजलूमों का दिफा करेगी। सदा फतेहमंद रहो इंशाअल्लाह। जुल्फिकार से बेहतर कोई तेग नहीं, न अली से ज्यादा बहादुर है कोई इस जमीन पर। उनकी बहादुरी